तो है गाइस, खांसी तो नहीं जा रही है यार, तो इसलिए हॉस्पिटल दिखाने जा रहा हूँ और काम के पैसे भी लेने जा रहा हूँ। तो चलो चलता हूँ यार। तो काम कर रही है मम्मी जी, ले बना रहा हूँ तेरा ही वीडियो। हाँ यार, मैं भी काम करता हूँ लेकिन मुझे ठीक नहीं लग रहा है, बुखार हो गया है। मतलब बुखार तो अभी जा चुका है लेकिन ये खांसी तो नहीं जा रही है, तो इसलिए मम्मी जा रही है आप काम पर। ऐसे तो खेतों के काम में जाती है मम्मी, लेकिन नहीं, अभी तो ये काम लग चुका है। तो चलो अब मैं चलता हूँ यार हॉस्पिटल में दिखाने के लिए। तो चप्पल भी लेना है, तो काम के पैसे तो मिल चुके हैं और आने वाले हैं। हाँ, काम पे भी जाने वाला हूँ मैं। दूसरी तरफ तो चलो मिलता हूँ थोड़ी देर में। तो ये ना, इस काम पर मैं यहाँ तो काम कभी नहीं किया हूँ, तो मैं मतलब 1 महीने हो गए काम करते हुए, मतलब उधर कॉन्ट्रैक्ट के वहाँ। तो दूसरे काम पे जाता हूँ, लेकिन ये नया नया काम है तो मम्मी आई है। तो चलो कोई बात नहीं, काम तो काम रहेगा ना। तो चलो मिलता हूँ थोड़ी देर में। तो घर को ना प्लास्टर कर रहे हैं सर, चालू प्लास्टर करना। कल ना मैंने प्लास्टर किया था, आपको दिखाता हूँ 1 सेकेंड। चलता हूँ पहले चप्पल लेने के लिए, उसके बाद हॉस्पिटल में। तो चलो